छोटा छोटा प्रॉब्लम होता है और लाखों रुपए लोग लगा देते हैं, लेकिन प्रॉब्लम सोल्व नहीं होता। गाड़ी है रेनॉल्ट की डस्टर डीजल BS4। ये गाड़ी हमारे पास आई थी तो हीटर का लाइट ब्लिंक हो रहा था और फोल कोड आ रहा था। 2 गैराज में गई थी ये गाड़ी, तो एक भाई साहब ने बोला था कि सर हीटर प्लग खराब है, डालना पड़ेगा। एक भाई साहब ने बोला था कि इंजेक्टर खराब है, इंजेक्टर डालना पड़ेगा। कड़कड़ कड़कड़ की आवाज, एकदम साउंड आ रहा था इंजन से। ऐसा लग रहा था क्या हो गया है। लाइव आपको सामने चेक करके दिखाऊंगा लाइव। तो शशि जी, आप इसका टाइमिंग बेल्ट चेक कीजिए पहले, टाइमिंग से रिलेटेड। आप भाई साहब केम सेंसर उसकी वायरिंग चेक कीजिए, केम का फॉल्ट कोड था। और आप एक बार जो इंजन से साउंड आ रहा था, तो नीचे देखो कहीं ऑयल लीकेज, कोई डैमेज, कोई टूटा फूटा चेक करो और रिपोर्ट दो फटाक से मेरे को। शशि जी, टाइमिंग प्रॉपर चेक करना, एक भी डाटा अगर रॉन्ग होगा ना तो भी इशू ऐसा आता है, प्लीज। सर वायरिंग ओके है। आपको टाइमिंग में कुछ दिखा ऊपर लॉक करो एक बार प्लीज। ऊपर लॉक करो एक बार, ऊपर लॉक करो। और नीचे वाला जो क्रैंक का जो गियर है ना, वो एकदम मार्किंग उसका स्ट्रेट होना चाहिए, वो एक बार देख लो, फटाके समझ में आ जाएगा। नीचे कुछ मिला नहीं है, नहीं है ना? बराबर है। चलो ठीक हो। केम सेंसर सर ओके है, वायर भी ओके है। अच्छा, सेंसर सही लग रहा है क्या? हाँ सेंसर सही लग रहा है। वायर भी सही है ना? वायर भी ओके है, सर्किट भी ओके है। चलो ठीक है, टाइमिंग एक बार देख लेते हैं, उसके बाद इसकी सप्लाई चेक करेंगे और इसका रेफरेंस वोल्टेज चेक करेंगे, ग्राउंड चेक कर लेंगे। ओके। इसका टाइमिंग 3 डाटा रूम। रॉन्ग है? हाँ 3 डाटा रूम। अरे बाप रे। एक काम करो, लाइट लगाओ जरा, 3 डाटा रॉन्ग है, एक बार चेक कर। तो आप देखिए केम को लॉक कर दिया है, पंप का टाइमिंग परफेक्ट है। नीचे चलते हैं अब। तो नीचे आप देखेंगे इसमें यहाँ पर एक पॉइंट है, यहाँ पर एक पॉइंट है। ये पॉइंट सीधा आना चाहिए, सीधा। और ऊपर एक आता है पॉइंट, वो सीधा ऊपर होना चाहिए। तो ये पॉइंट इधर है, मतलब 2 से 3 डाटा रॉन्ग हो चुका है ये। अब एक काम करो, बेल्ट को उतार दो, टाइमिंग बेल्ट प्रॉपर टाइमिंग वे बस सेट करो, प्रॉपर लगाओ जरा। ऊपर घुमाना थोड़ा, हाँ घुमाया। इसको हल्का नीचे घुमाता हूँ, हल्का सा रोंग है ये। हाँ अभी करेंगे एकदम परफेक्ट आ गया है। ठीक है, केम का आप एक बार चेक कर लो। हाँ केम चेक करो सुजीत, पोजीशन पे लेना। केम देखो अटकना नहीं चाहिए, पोजीशन पे एकदम आना चाहिए। नहीं आएगा तो बताना। क्रैंक का टाइमिंग अगर परफेक्ट आ गया, ठीक है, तो एक बार केम का चेक करो और एक पंप के पॉइंट पे ले लो। उसके बाद क्या होता है मुझे बताओ। पंप एकदम परफेक्ट लेना, पंप भी ले लेना। उसके बाद केम देखो अटक तो नहीं रहा है। टैपिड कवर निकालोगे ना, तो एक चीज याद रखना, जब केम लॉक करते हैं तो दोनों वाल है ना बंद रहना चाहिए। ये प्रॉपर देख लेना, तभी समझ में आ जाएगी पूरी कहानी। क्या हुआ यादव जी? ये 2 नंबर 1 नंबर हाँ। एग्जॉस्ट वाल्व दबा हुआ है। 1 नंबर का एग्जॉस्ट वाल्व दबा हुआ है, इसीलिए तो टाइमिंग पे आ नहीं रहा यार ये मामला। हाँ इसके लिए। अब आप देखेंगे तो बेल्ट निकाल दिया है, केम को यहाँ से लॉक कर दिया है। लाइट दिखाओ जरा। 1 नंबर देख रहे हैं, वाल दबा हुआ है, जबकि 1 नंबर के वाल है ना, ये वाला वाल आप ध्यान से देखेंगे तो ये फ्री रहना चाहिए। अगर ये लॉक हो रहा है तो भी टाइमिंग प्रॉपर बेल्ट लगेगा नहीं, टाइमिंग पोजीशन पे आएगा नहीं। तो फाइनली इस गाड़ी का मामला बहुत सीरियस है। जब केम को लॉक कर रहे हैं तो 1 नंबर का वॉल है दब जा रहा है, जबकि क्या होना चाहिए, जब केम को लॉक कर तो दोनों वाल बंद पोजीशन में होना चाहिए, तो ही टाइमिंग लगेगा। इसका केम लॉक कर रहे हैं तो क्रैंक का गड़बड़ हो जा रहा है, क्रैंक का ला रहे हैं सही जगह पे तो केम का लॉक नहीं हो रहा है। तो अब इसको खोलेंगे, हेड खोल के दिखाता हूँ। तो एक काम करो भाई, हेड खोल दो, हेड निकालो इसका, हेड निकालो, देखते चलो। तो इसका देखो ये वाला तीस है ना, टूट गया था, इसके वजह से टाइमिंग रॉन्ग हो गया था। नज़दीक से दिखाओ जरा। यहाँ पर एक लॉक आता है, ये लॉक टूट गया था जिसके वजह से 2 से 3 डाटा आउट हो गया था।
जब हम लोग केम को लॉक कर रहे थे तो केम लॉक होने के बाद एक नंबर का वॉल एक दब जाता था, जिसकी वजह से पिस्टन ऊपर नहीं आ पाता था और टाइमिंग है ना रॉन्ग हो जाता था, इसके वजह से खाली।